बोलो बाबूजी, बोलो बाबूजी, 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 ओ भोसड़ी वाले बाबूजी। क्यों ठाकुर साहब, आज कौन सा टिकटॉक बनाने आए हो? अब मैं टिकटॉक नहीं बनाता। क्यों? यूट्यूब चैनल खोलिएगा ठाकुर। काम करोगे मेरे लिए? काम हम सिर्फ पैसों के लिए करते हैं। पूरी बात सुन ले माधव चौथ, काम हम सिर्फ पैसे, 2 GB नेट, एक आईफोन मैक, फॉर्च्यूनर वगैरह, PUBG में 2 रॉयल पास। ठाकुर साहब